आफ्टरनून एवरीबॉडी. और एक ऐसा इवेंट है जहाँ पे बहुत ही कम ताली पड़ी क्योंकि बहुत ही कम लोग हैं और बाकी सब लोग आप हैं मीडिया. और एक्चुअली आई वुड लाइक टू स्टार्ट इट नॉट विद दिस व्हिच आई हैड प्रिपेयर्ड बट विद समथिंग दैट आई एम फीलिंग सो ब्लेस्ड टुडे दैट आई हैव द बेस्ट पीपल ऑफ माई लाइफ हियर विद मी. Absolutely. And that includes also my parents, my brother, my sister-in-law, my husband, my friend, all those who really, really mean something to me. And I'm feeling on top of the world. Usme aap log bhi shamil hai. Kyunki mere Bombay ki journey from the day one till now, aap hamare saath har mod pe the. So in a way, you are also absolutely special to me. So thank you for being here. And on this day, I would like to first reveal the logo of my YouTube channel, Debina Decodes. I always loved these things on me, and it has started with these golden confettis falling on me. And let me start. This is called the journey of an ordinary girl, her extraordinary life. I would say ordinary because I am born to a very middle class family who always believed in the traditional rules. जहाँ पे career मतलब doctor, engineer या teacher. वहाँ से यहाँ तक का journey extraordinary मैं कहूँगी क्योंकि हर एक कदम मेरा extraordinary था. तो मैं वो reveal करना चाहती हूँ यहाँ पर इस channel में. I would also like to say that बहुत सारे videos as a celebrity मैं upload करती हूँ सारे मेरे social media platforms पे. तो वहाँ पे बहुत लोग पूछते हैं कि आपने ऐसा कैसे किया, इसके पीछे इसका राज क्या है. तो how do we have such perfect eyebrows, eyelashes, the perfect skin, suddenly a zero size? Of course that is apart from being thin, being in a big boss. But how do you actually do that in a normal life? So I would like to reveal those. And the most crazy question that I'm always asked, aap log jo mujhe poochte rehte hain ki about my husband, ki how do I feel with my husband being intimate on screen? So the perks of having the hottie of a husband. So that will be decoded in Debina's YouTube channel, and I will experiment a lot. With my experiment, you will experience, and with my experience, you will decide whether you want to go ahead with it or whether you want to chuck it off. So it is motivational to an extent. कि जैसे मैंने start में बोला कि I belong to a very traditional middle class family, तो वहाँ से मैंने अपने mom को inspire किया. At the age of 16, to run with me, that started with her telling no, I cannot, to her running with me every day, every single morning. And I want to show how she looks now. Can you please come? This is my mom, and I motivated her to come from a sari to a jeans. And this is how she looks now. She's being very embarrassed, and I will not embarrass anybody any further. I will thank all of you after you see the videos, after you understand what I want to show. So can we have a look at the whole AV, please? I hope you got some knowledge about what you will get to see. And here I would like to call a very special friend. Mere special friend. अरे देबीना, मैं आपसे कुछ सवालात पूछना चाहूँगा. सवालात जो आप हिंदी या उर्दू में बोल सकती हैं, अंग्रेजी का प्रयोग नहीं करना है. सही बोल रहा हूँ मैं? या इंग्लिश बोलना अलाउड है? चलेगा तो सब कुछ चलेगा. विकास से बाहर है, हम इंग्लिश में बात कर सकते हैं. सच पर बताओ? हाँ बिल्कुल है कि नहीं? अच्छा, लेकिन मुझे एक बात बताइए, ये आइडिया कैसे आया तुम्हें करने का?
आइडिया कैसे आया? ये इनके सवाल आप पूछ रहे हैं? हाँ, मैंने सोच रहा हूँ कि क्योंकि इतने सारे लोग हैं तो अगर मैं सवाल आपसे पूछूंगा तो उनको बहुत आसानी भी हो जाएगी और क्विकली बताएंगे भी कि क्या क्या आंसर है। आदत है मेरे सवाल पूछने के। बिल्कुल। तो मैं बताना स्टार्ट करती हूँ कि यहाँ इसका आइडिया मुझे कैसे मिला, क्योंकि जैसे एक्टर हैं, फ़ोटो खिंचाने की आदत थी, वीडियो भी खींच लेते थे तो उसके साथ साथ अपलोड भी कर देते थे। तो जब भी अपलोड करती थी नॉट ओनली माई फ्रेंड्स, बाहर से भी लोग पूछते थे कि देवी ना आपने ये कैसे किया, ये वाला आईज कैसे बनाया, ऐसे लिप्स कैसे किया, ऐसे परफेक्ट पाउटी लिप्स कैसे किया। तो वो था एक्चुअली आइडिया का जड़, कि मुझे लगा कि अगर मैं जो कर रही हूँ उसको मैं डिटेल में अगर दिखाऊँ लोगों को तो कैसा लगेगा। आपको शायद अंदाज़ा नहीं है लेकिन इंडिया में ये पहली बार हो रहा है, जो कि वेस्ट में बहुत होता है। अगर आपने कीपिंग अप विद द कार्डेशियन सुना होगा, इस तरह के काफ़ी शोज होते हैं जहाँ पर आप किसी सेलिब्रिटी के रियल लाइफ की सच्चाइयाँ बताते हैं, देखते हैं। जैसे कॉमेडी आप देखते हैं कि कितना देवी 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 वो करता है हर समय, मतलब उसके बिना वो रह नहीं सकता है। मतलब आपको लगता नहीं उसके फैंस को रियली में लगेगा कि ये असलियत है या जिसके साथ वो ऑन स्क्रीन होता है वो असलियत है? तो सब लोगों को लगता है मैं देवी बुलाता है, एक्चुअली मैं देवी बुलाता हूं। वो देवी बुलाता है, सबको मालूम है देवी देवी देवी, भगवान की जगह देवी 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 करता है हर समय। तो देखो अच्छा हुआ ना मेरा आधा नाम देवी है, तो भगवान का नाम लेने की जरूरत ही नहीं पड़ती। देखो तभी है ये, तभी कंट्रोल में 100%। सो तुम्हें ये नहीं लगता देवी ना कि जैसे जो हम परफेक्ट फेस, परफेक्ट फोटोग्राफ इंस्टाग्राम के लिए, ट्विटर के लिए परफेक्टली रखते हैं, अगर तुमने असलियत दिखाओगी बिहाइंड दोज पाउटी लिप्स, बिहाइंड दोज ब्यूटीफुल आईज, बिहाइंड द परफेक्ट जो तुमने कॉमेडी का जो सीन था एक्सरसाइज का फिर पाव नहीं हिल रहा, व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग फ्रॉम व्यूअर्स? व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग इज दैट देयर आर सो मेनी फैड्स दैट स्टार्ट कमिंग, a new form of exercise, say a Pilates has come, so everybody is doing it. Not everybody can afford it, or not everybody can afford to just enroll for a whole class to see how it works. So they're friends of mine, rather friends of ours, whom I have met, and some of them are telling, ये तो ये work नहीं करता। किसी ने बोला नहीं नहीं ये तो आप बहुत पतले हो तो ही काम करेगा, तो हमारे लिए कुछ नहीं होगा। तो फिर मैंने सोचा कि अगर हम ही ऐसा सोचते तो आम जनता कैसे सोचेगी। आपने बोला कि दिस इज अ जर्नी फ्रॉम एन ऑर्डिनरी गर्ल टू एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी वुमन, मुझे लगता है ये आल्सो है टू सी द ऑर्डिनरी गर्ल बिहाइंड द एक्स्ट्राऑर्डिनरी वुमन। एब्सोल्युटली, द ऑर्डिनरी गर्ल बिहाइंड द एक्स्ट्राऑर्डिनरी वुमन, इट इज द एक्स्ट्राऑर्डिनरी जर्नी। एब्सोल्युटली, बट ऑल्सो जो ये दिखाएगा आपका चैनल सबको, दे विल सी व्हाट इन रियलिटी द एक्टर्स लाइफ रियली इज, वो कितनी रियल होती है, कितनी मेहनत लगती है एक फोटोग्राफ के लिए, एक वीडियो के लिए। एब्सोल्युटली, एंड नॉर्मल लोग शायद ऐसे आपको यूट्यूब में ऐसे वीडियोज़ काफ़ी दिखेंगे लेकिन किसी एक्टर को करते हुए नहीं देखेंगे, क्योंकि हम यूजुअली इसको छुपा के रखते हैं। तो मैं उसी चीज़ को दिखाना चाहती हूँ, क्योंकि हमारे परफेक्टनेस की इतनी बातें होती है, हर बात पे इतना इजीली बोल देना होता है कि अरे वो तो ऐसे करके पतले हो गए, अरे मुंह में सर्जरी कर दिया, प्लास्टिक सर्जरी, पर हमेशा ऐसा नहीं होता। ये प्लास्टिक सर्जरी या डाइट पिल्स नहीं होती है, इसके पीछे काफ़ी मेहनत होती है और वो एक रूल रेगुलेशंस होते हैं। थोड़ा सा एक आप उस जोन में जा रहे हो जहाँ पर हमें पता चला कितना कुछ, उसके अलावा जो मज़ा आने वाला है इस चैलेंज में वो क्या होगा? मज़ा वो आने वाला है कि जो चीज़ आपको नॉर्मली देखने को नहीं मिलता है ना, आप YouTube सर्च करके भी नहीं देखने को मिलता है, वो आपको मेरे चैनल में देखने को मिलेगा। नॉट ओनली अबाउट मी एंड हिम, ऑब्वियसली दिस इज अ पर्क ऑफ हैविंग द हार्ट ऑफ अ हस्बैंड, आई सेड यस, तो ही वुड बी रिवील्ड। अनफॉर्चुनेटली वो मेरे हस्बैंड है तो मेरे चैनल में दिखेंगे, मेरी मम्मी है तो मेरी मम्मी दिखेंगी। तो और कौन कौन दिखेगा आपके इस चैनल में? आई थिंक वी ऑल वॉन्ट टू नो कि और किस किस की आप सच्चाइयाँ दिखाने वाली हैं, फन साइड दिखाने वाली हैं। वी कैन वी गेट सम नेम्स? डू यू वॉन्ट टू कम? I will make you do something really extraordinary. I am not too sure, but I want to do something extraordinary. But I will anyway. Mumbai na. मुझे पूछो। क्या मैं होऊंगा आपके चैनल में? आप होंगे, आप जरूर होंगे। आज ही से शुरू। As long as ये खाना मतलब खुद बना के नहीं खिलाड़ी और आंटी बनाएंगी तो हम आके खाएंगे, क्योंकि ये तो बिजी रहती है अपने परफेक्ट आईज को लेके, परफेक्ट लिप्स को लेके। आई थिंक दैट्स वन ऑफ द रीजन, क्योंकि
गुरमीत, वैसे आपको एक बता दूँ गुरमीत के बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो आपके से शायद कोई नहीं जानता. यू नो जब जब कोई एक एक्टर इतना पॉपुलर होता है और इतनी इतनी ज़्यादा उसकी फैन फॉलोइंग होती है स्पेशली फ्रॉम द वेमेन, गुरमीत इज द आई थिंक इज द ओनली एक्टर दैट आई नो हु इज सो पॉपुलर एंड इन हिज इंटायर लाइफ he has been since the time he was 18 with only one woman which is Devina. 18 ki age mein mile the aur uske baad kya baat kar rahi matlab aise standards jisne rakhe hue hain ki matlab ki sabki lag jati hai. Every single time I'm with other of my celebrity couple friends the wife is like Gurmeet ko dekho, Gurmeet ko dekho. So yahan pe I would also like to add कि अगर 17 साल की उम्र से लेके अब तक गुरमीत सिर्फ देवी देवी करते ही रह रहे हैं तो फिर मैं तो उल्फा रिलैक्स हो जाऊँ, सो जाऊँ ना, चतर गया मेरा पति तो है ही मेरे. लेकिन फिर भी आई वर्क जो जिम में वर्कआउट होता है, जो ये परफेक्शन लगता है, जो प्यार होता है, वो केवल एक इंसान के लिए. कितने साल हो गए आपकी शादी को? अभी तक सिर्फ 6 साल हुए शादी के. अच्छा, और उससे पहले प्यार को कितने साल हो गए? 12 साल हो गए. अरे बाप रे, तो 12 साल की जो ये मोहब्बत है और इसमें अभी भी इतना अमेजिंग केमिस्ट्री, इतनी अमेजिंग कलर है, आई थिंक वो सब मिलेगा इस चैनल में देखने के लिए. नॉट ओनली हाउ कैन यू मेक योर लाइफ सो ब्यूटीफुल, हाउ कैन यू लुक सो ब्यूटीफुल, हाउ कैन यू रियली रियली बी हैप्पी. आई थिंक मैं ये चैनल इसलिए देखूंगा ताकि आई कैन बी एबल टू सी जो मैं यूजली नहीं देख पाता, मैं नहीं मिल पाता. आई थिंक इट्स गोइंग टू बी वेरी वेरी एक्साइटिंग एंड आई थिंक वो बहुत ही ब्यूटीफुल जर्नी होने वाली है फॉर ऑल ऑफ यू जो जानना चाहता है ना केवल गुरमीत और देवीना को बिकॉज वो एक सेलिब्रिटी कपल है बट बिकॉज कैसे एक सक्सेसफुल लड़की, कैसे एक सक्सेसफुल आदमी प्यार से फन के साथ हैप्पीनेस के साथ अपनी जिंदगी को जीते हैं और आप लोग जी सकते हैं. दैट्स व्हाट वेरी वेरी एक्साइटिंग अबाउट दिस चैनल. Absolutely, come travel with me. You will be automatically in my video. As long as Gurmeet mere tickets kara raha hai business class, main to 100% aa raha hu. Guru, bol ke done. Okay, dekho on camera bola hai Gurmeet ne. Business class tickets mere sort out ho rahe, to I am already sorted. So next holiday is with us. Done, plan already sorted it out. But I'm hoping. डेस्टिनेशन भी बोलता है, वो तो डिसाइड करना पड़ेगा ना. कब छुट्टी मिलेगी हम तीनों को अपने अपने काम से और साथ में हम लोग जा पाएंगे? तीन नहीं, मैं भी किसी को लेके जाऊंगा वरना ये लोग आपस में लगे रहेंगे हमें बेकार. ऐसा बिल्कुल भी नहीं, मैं बिजी रहूंगी ना वीडियो बनाने में. So I think so thankful that you guys have all joined us today and I really want to congratulate Devina. I think Devina is going to be first of its kind channel which is going to delve in so much of amazing stuff and I'm really, really hoping to see every single bit of it and then gossip with every single one on our WhatsApp group. Kya hua hai, kya bit of it. So I think it's going to be very, very exciting. Congratulations. Thank you guys. So now I will cut the cake. And thank you so much for joining me. Please be there for my very special cake. Also, one minute, I would like to say something. I would like all my special friends to join me for cutting this cake. Usme sabse pehle to main Gurmeet ko bulaungi. एक एक करके इंट्रोडक्शन के साथ ऐसे नहीं आओगे. फ्रेश फ्रेश फ्रेंड्स बोला, सबसे पहले मैंने बोला मैं गुरमीत को बुलाऊंगी फॉर बीइंग मतलब चाह के नहीं चाह कर भी मेरे वीडियो में वो फीचर होते रहेंगे. तो इसके लिए पहला कंट्रीब्यूशन एंड थैंक्स टू गुरमीत फॉर बीइंग माय इटर्नल सपोर्ट. एंड देन आई वुड लाइक टू कॉल धर्मिष्ठा प्लीज because she has actually assembled and accumulated everything to make it possible. Ashish apne camera leke mere piche mere sath 40 maale tak chada mera video khinchne ke liye. I think hats off to this guy, mere sath har minute bhaga 40 maale ke liye. And Vikas for making it possible, Vikas Kalantri for making it possible at one wing. कि विकास मुझे ये करना है और चीज़ रेडी हो गई. विकास गुप्ता फॉर जस्ट वन कॉल वन डे बिफोर और उसको कुछ आइडिया नहीं था बट ही सेड देबिना एनीथिंग फॉर यू. अच्छा सरप्राइज था, इट्स अ वेरी वेरी गुड थिंग बिकॉज़
नए फॉर्म ऑफ एंटरटेनमेंट बना, नई चीजें आना, मुझे बहुत एक्साइटिंग लगता है. Thank you so much, Jason, for making this cake possible and every single moment मेरे हर एक चीज के लिए भाग भाग के आने के लिए. और एक चीज़ मैं दिखाना चाहूँगी, शायद मेरे पास आज कैमरा होता तो वो एक मेरा YouTube वीडियो बनता. वो है ये जो कपल है, इसको मैंने इंस्पायर किया है राइट फ्रॉम देयर हनीमून टू देयर नेक्स्ट हॉलीडे. भारती एंड हर्ष, इतना इंस्पायर किया कि देखिए दोनों ने साथ साथ दोनों ने सेम सेम जूता भी पहन लिया. पर हर्ष का असली है, गुरमीत का असली देख के हर्ष ने हर्ष इंस्पायर्ड हो गया. एंड जैसे मैंने बोला द पर्क्स ऑफ ट्रैवलिंग विद अस, तो द पर्क्स ऑफ ट्रैवलिंग विद अस, वी बिकेम लाइक रियली गुड फ्रेंड्स. दे हैड टू कम एंड आई लव यू फॉर दैट. लव यू टू देविका. भारती को माइक ही नहीं चाहिए इसलिए माइक दिया ही नहीं मैंने. मैं सोचा माइक क्यों दूँ इसको, माइक तो गले में बिठा के आई है. जीवी फॉर आई गिविंग यू जस्ट द स्टूपिडेस्ट सरप्राइज एंड देन शी जस्ट सेड ओके विद यू दे बी आई एम देयर नो क्वेश्चन. पांडे जी आई है चेयर तोड़ने के लिए. विकास कलंत्री यहाँ पे हाजिर है, इसके गले में लटक के झूल जाइए. ऐसे भी वीडियोज देखने को मिलेगा, सो बी अवेयर नेक्स्ट मेरे पार्टी में. चेयर पलटू पार्टी यहाँ पे ये कुछ भी करता है तो मेरे वीडियो के काफ़ी कंटेंट इनसे मिलेगा. सो एंड माय पेरेंट्स, आई कैन नॉट फॉरगेट यू बिकॉज माय इंटायर जर्नी स्टार्टेड फ्रॉम बोथ ऑफ यू. माय मॉम एंड डैड प्लीज कम ऑन दिस स्पेशल डे एंड माय ब्रदर एंड माय सिस्टर इन लॉ पिनल. द केक इज़ सो ब्यूटिफुल. देखिए मैंने कितना सोच डाला कि ताकि मेसी ना हो, आप एक एक करके केक उठा के खा सके. आप लोगों के लिए स्पेशल थॉट. कैसे जलेगा? धुआं धुआं हो जाएगा फुलझड़ी. ये टू द बिनाती को नहीं, इसको पकड़ के रखो. Because it's not dieting. Moon Moon, where are you? Come here, Moon Moon, what's up? Moon Moon, you have to come here. Moon. आ जाओ भारती, तुमको मैं डंबल वाला दूं? अरे देखा, और डंबल और जूता, शादी के बाद जूता ऊपर रहना चाहिए, पति का डंबल नीचे. अरे ये खाने वाला केक है, खाने वाला केक है हमारी लिए लाइव. थैंक यू. चलिए मीडिया भी अभी मत पकड़ना. थैंक यू सो मच. और होप्सो कि देवीना के जितने भी वीडियोस बनेंगे 89% बीच में मैं ही रहूँगी ना. लेकिन ये बात है कि देवीना के साथ जब भी बात करो फुल टाइम की बातें करनी शुरू कर देती. 4 बजे मैं भागती हूँ ये वो, फिर मुझे बोरिंग लगती है वो बातें. तो हम थोड़ी दोस्ती कम करने वाले हैं. खोलूँ क्या खोल इंटरेस्टिंग बातों की भी? नहीं, हनीमून की बातें कोई बोलता क्या यहाँ पे? थैंक यू. मुनमुन जी कुछ कहना चाहती कब से? आइए आइए, तारक मेहता के बारे में 2 बातें करेंगी. अरे आइए ना, एक ही तो
मुझे ब्यूटी हैक्स मैंने तुम्हें पास किए सब मुनमुन ने मुझे दिए। हर्ष आपका इतना बड़ा फैन है ना, ये तारक मेहता सिर्फ आपके लिए देखता है। और कभी भी हम कोई शोज प्लान करते हैं कॉमेडी वाले, अरे यार एक मुनमुन जैसी लड़की होनी चाहिए बीच में, कोई तेरी कोई सहेली नहीं है वो मतलब कड़क दिखे, आज कड़क लड़की आ रही है। सुनो तुम्हारी कोई सहेली की, मैंने दी ना मेरी सहेली तुमको आज। हाँ तो हम मुनमुन को जरूर अपने जो भी कॉमेडी शो आगे करेंगे उसमें जरूर आप हो ना। हाँ नहीं वो तारक मेहता वाले कुछ करते नहीं है ना, सिर्फ तारक मेहता ही करते हैं। वो अच्छे फ्रेंड है मेरे। ये लीजिए आप कुछ कहेंगे। गोल्ड अवार्ड बहुत जल्दी आ रहा है और विकास जी ने पहले अनाउंस कर दिया कि मैं और गुरमीत होस्ट कर रहे हैं वो, बाकी थैंक यू है ना भाई कर दिया। अच्छा आज कुछ कहना चाहेंगे? कुछ नहीं आपने सब बोल दिया मेरे बारे में आज। नहीं मैं किसी की फोटो लाइक नहीं करता। गुरमीत भाई सो गाइस थैंक यू एवरीवन, बहुत बहुत खुशी हुई कि आप सभी यहाँ पे आए। और एक प्रॉमिस जरूर कहूँगा कि जितने भी फैंस हैं जो भी हमें देखना चाहते हैं वो ये किस चैनल पे जा सकते हैं जहाँ पे हमारे बारे में देविना जिम के बारे में ब्यूटी के बारे में बहुत कुछ बताएगी बहुत कुछ सिखाएगी। एंड ऑफ कोर्स हर एपिसोड में एक मस्ती एक कॉमेडी रहेगी और आप लोग बोर नहीं होंगे। थैंक यू एवरीवन। And to close it all, it wouldn't have been possible without the venue. So a special, special thanks to Bombay Adda. Three cheers for Bombay Adda! Tumhi bologe this. Acha, the first episode, the promo. Ka promo, highlights. मैं ये बोलना चाहूँगी दिस इज़ द फर्स्ट YouTube चैनल ऑफ एन इंडियन सेलिब्रिटी जो एक्चुअली अपने जो वेस्ट के साथ होता है कि जो अपनी ज़िंदगी को एक्चुअली खोल के दिखाते हैं कि किस तरीके से हो रहा है सो मेनी थिंग्स ऑफ हर लाइफ
तो मैं इस चीज़ को इंडिया में रह के दिखाना चाहती हूँ. आई नो इट इज़ अ टैबू, सो आई थिंक यूट्यूब इज़ द बेस्ट मीडियम जहाँ पे मैं एक्चुअली बताना चाहती हूँ. कुछ भी बदल जाता है तो ब्यूटी में, तो लगता है अरे उसने तो प्लास्टिक सर्जरी करा ली, उसने तो ऐसी कुछ करा ली. तो मुझे ऐसा नहीं लगता है, ऐसा नहीं होता है. पीछे छोटे मोटे प्रोसेसेस होते हैं जो मैं दिखाना चाहूँगी. द सीक्रेट बिहाइंड आवर परफेक्टली शेप्ड आईब्राउज टू आवर आई लैशेज टू एवरीथिंग प्लस हाउ वी ट्रैवल, लोग किस तरीके से ट्रैवल करते हैं और हम किस तरीके से ट्रैवल करते हैं. ऐसा नहीं कि मतलब हम लोग आर्टिफिशियली ये कुछ कर रहे हैं किसी को दिखाने के लिए, कोई डेस्टिनेशन में जा रहे हैं. मैं जिस डेस्टिनेशन पे जा रही हूँ मैं वहाँ पे मेरा कैमरा लेके जाती हूँ और मेरे जो कैमरा कैप्चर करता है मेरा रेगुलर मोमेंट्स, आई थिंक दैट इज़ वॉट मैं सिर्फ उसको पुट अप कर दूँगी अच्छे से एडिट करके, ताकि जर्क ना हो और आप लोग देख सको कि हमारी रियल लाइफ कितनी रियल है, या ऑर्डिनरी लाइफ कितनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, या ऑर्डिनरी नेस के पीछे कितना एक्स्ट्राऑर्डिनरी नेस है. Who inspired you for this idea? This concept developed actually. Yeah. एक्चुअली आई फेल्ट दैट मैं जब भी कोई एक्सरसाइज होता है तो स्पेशली मेरे ग्लूट्स को ट्रेन करने के लिए मैं यूट्यूब ढूंढती हूँ कि कोई से कुछ एक्सरसाइजेस हो जो सिर्फ मेरे बॉडी को उस पोर्शन को टोन करे, या फिर जब मुझे कुछ स्पेशली कुछ कराना होता है उत्पटांग सी चीज़ें तो मैं यूट्यूब ढूंढती हूँ कि ऐसे मुझे कुछ वीडियो का रेफरेंस मिल जाए तो मुझे पता चले. तो आधे वीडियोस ब्लॉक्ड होते हैं, लॉक्ड होते हैं और समझ में नहीं आता है, और कभी आप गारंटी नहीं दे सकते क्योंकि उसके बाद उस सेलिब्रिटी का मतलब उसके बाद उस ब्लॉगर का हुआ क्या, मतलब उसका साइड इफ़ेक्ट्स क्या हुए वो हमें पता ही नहीं चला. तो इसीलिए मैं थोड़ी डरती थी, घबराती थी, तो मैं आजू बाजू से ढूंढने की कोशिश करती थी मेरे फ्रेंड सर्कल ने ऐसा कुछ किया कि नहीं, तो उसका कुछ रिएक्शन हुआ कि नहीं. तो इन सब चीज़ों को कंपाइल करके मुझे ऐसा लगा कि जो मैं करती हूँ क्यों ना मैं उसको पुटअप कर दूँ, और तो लोगों को आसानी होगी वो चीज़ जानने में समझने में. देविना जी, ढेरों सारे सेलिब्रिटी, इंडियन सेलिब्रिटी की हम बात करें, वो अपना इस तरह का ऐप लाते हैं, या वेस्ट में भी हम बात करें ऐप, और आप यूट्यूब के जरिए. आई फील दैट ऐप से ऐप उतना एक्सेसिबल नहीं है और ऐप को आम जनता इतना समझते नहीं है अभी तक इंडिया में. दूसरी बात ये है कि अभी तक जिन जो ऐप्स हैं उसमें आप सिर्फ ब्यूटी ट्रीटमेंट्स, ब्यूटी हैक, ब्यूटी ट्रीटमेंट्स ही देखेंगे कि जिस तरीके से मेकअप आर्टिस्ट मेरे फेस में मेकअप लगा, लिप लाइन ड्रॉ किया, लाइनर ड्रॉ किया. मैं उससे डीप जाऊंगी. सीक्रेट ब्यूटी डिकोड जिसको बोलते हैं, आपको प्रोमो दिखा है थोड़ा सा, आपको आइडिया मिला होगा, तो मैं वो सब कुछ भी दिखाऊंगी. तो वो ऐप की ज़रूरत नहीं है. आई थिंक यूट्यूब इज़ गुड इनफ फॉर मी. इट इज़ फॉर द पब्लिक, इट इज़ फॉर द यंगस्टर्स टू सी, टू अंडरस्टैंड वॉट इट टेक्स टू बी वॉट एवर यू वॉन्ट टू बी. सब कुछ जो जो चीज़ मेरे रियल है, और जैसे मुझे किसी ने पूछा भी था कि क्या मैं ये कंटिन्यू कर पाऊँगी कि नहीं, एक दो वीडियो पुट अप करके मैं हाथ खड़ी तो नहीं कर दूँगी. सो आई बिलीव दैट मैं ऐसा नहीं करूँगी, बिकॉज इनके क्वेश्चन है कि मैं फूड भी दिखाऊँगी कि नहीं. जो मैं रियली करती हूँ मैं वो वैसा ही दिखाऊँगी, जो मैं जेन्युइनली खाती हूँ वही मैं दिखाऊँगी. ऐसा नहीं कि दिखाने के लिए कुछ और, खाने के लिए कुछ और. तो इसीलिए ज़बरदस्ती आप लोगों को दिखाने के लिए मैं कोई डेस्टिनेशन जाके या किसी स्पॉन्सर्स के लिए मैं उस जगह को प्रमोट करने नहीं, मैं खुद उस जगह को घूम के मुझे अच्छा लगा या बुरा मैं मुँह फट बोलने वाली हूँ कि ये अच्छा लगा या बुरा. अगर मैं किसी एयरलाइंस को फ्लाई कर रही हूँ शायद मैं उसका भी बोल दूँ, मुझे अगर बुरा लगे मैं पूरा चीज़ को वीडियो बना के आप लोगों के सामने पेश करूँगी. मुझे नहीं है किसी चीज़ का डर, एंड आई वॉन्ट टू शो दैट टू पीपल फॉर देम टू डिसाइड इफ दे वॉन्ट टू परसू दैट और इफ दे वॉन्ट टू जस्ट रिजेक्ट दैट. और आई हैव शॉट फॉर एक दो महीने, तीन महीने से एक्चुअली मैं शूट कर रही हूँ. तो मुझे जो भी ऐसा लग रहा है कि चलो ये चीज़ मैं दिखाती हूँ और ये चीज़ लोगों को YouTube ढूंढने से भी मिलेगा नहीं,
या किसी का पेड ऐप शायद खरीद के देखेगा, तो मैं वो सारी चीज़ें ऑलरेडी शूट कर चुकी हूँ। और ड्यूरेशन यूजुअली डिपेंड करेगा 5 से 10 मिनट, अगर मुझे लगे कि थोड़ा नॉर्मल चीज़ है और जस्ट इट इज़ एन इंसाइट ऑफ माय डेली लाइफ, शायद वो 5 मिनट में ख़त्म हो जाएगा। और अगर मुझे लगे कि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, लोग जानना चाहेंगे, क्योंकि मैंने खुद यूट्यूब में मुझे नहीं मिला ऐसा वीडियो, तो वो थोड़ा सा शायद लंबा रहता है। आई बिलीव दैट सेलिब्रिटी होने का ये भी एक पर्क्स है, और जो हम करते हैं वो प्यार भी जिस तरीके से मिलता है, तो हमें हमारी सारी चीज़ हाईलाइटेड भी उसी तरीके से होता है, और उस चीज़ के लिए सज़ा भी वैसे ही होता है। आम जनता के जैसे आप आसानी से छूट के स्नीक आउट करके जा नहीं सकते हो, सो आई फील इट इज़ सैड। डेवी ना, इसके अलावा थोड़े दिन पहले खबर आई थी कि एक फैन ने जो है गुरमीत जी को थ्रेटन किया है, तो उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? कभी कभी जो है खतरनाक भी हो जाते हैं फैन, ऐसा लगता है आपको? जी बिल्कुल, हमारी लाइफ इतनी डिस्प्ले में होता है कि हम कहाँ रहते हैं, कहाँ ट्रैवल कर रहे हैं, वो सब हम लोग पोस्ट करते हैं, तो वो थोड़ा सा ख़तरनाक हो जाता है। बट आई थिंक मुंबई पुलिस ने बहुत हेल्प किया है, एंड थिंग्स आर प्रीटी मच अंडर कंट्रोल, होपफुली। तो बाकी गुरनी तो खुद यहीं पे है, तो वो जवाब देंगे। और एक की जो शोन ऑल द वीडियोस आर वेरी बबली, वेरी चर्पी, वेरी हैप्पी मूड, बट देन समवेयर एट सम पॉइंट ऑफ टाइम कहीं पर यू नो लाइक एंग्जायटी अबाउट ऑल योर लाइफ, तुम लोग यू फील स्ट्रेस, कभी दुखी भी होते, तो वो भी चीज कभी शायद देखने मिले कि इस वीडियो में? जी जी बिल्कुल, जैसे मैंने बोला द पर्क्स ऑफ हैविंग अ हॉटी ऑफ योर हस्बैंड, तो उस वो जैसे मज़ेदार भी है, कभी कभी वो बहुत अनॉइंग भी हो जाता है, जब सब अच्छी बातें कर रहे होते और तब मुझे पूछा जाता है उठपटांग से सवाल, तो मैं उन सब का जवाब भी दूंगी और काफ़ी मज़ेदार तरीके से भी दूंगी। तो उसके लिए प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल देबीना डीकोड। और एक आखिरी सवाल कि गुरमीत जी की क्या क्या पोल खुलने वाली है इस चैनल के द्वारा? वो तो आपको उधर ही देखने को मिलेगा, और गुरमीत को ही पूछ लीजिए जो जिसको ज़बरदस्ती मेरे चैनल में फीचर होना पड़ता है, क्योंकि अभी एक मेरा ट्रैवल वीडियो बनाने के लिए मैं तो एक बना के ज़बरदस्ती दोस्तों लेके जा नहीं सकती हूँ, तो मेरा पति मेरे साथ जाएगा तो वो मेरे वीडियो में रहेगा। इस तरीके से अगर मेरे साथ मेरे फ्रेंड्स ने फ्लाई किया, भारती, हर्ष, तो वो मेरे वीडियो में होंगे। अगर मेरे साथ ट्रैवल कर रहे हैं तो मेरे साथ वीडियो में है, तो लाइक दैट। थैंक यू। हमने जान लिया इस वीडियो के बारे में, आपका कितना कंट्रीब्यूशन है, हाउ मच यू विल बी सीन एंड हाउ मच फन विल बी हैविंग? वेल, आपने देखा लॉन्च में पूरे एपिसोड में मेरा होना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज डिकोड जो है वो मेरा बहुत हो रहा है, और एक चार मिनट से 5 मिनट का हर एपिसोड रहेगा। ऑलरेडी हमने 8 एपिसोड शूट कर चुके हैं, और जहाँ पे देबीना बहुत कुछ सिखाएगी ब्यूटी के बारे में, फिटनेस के बारे में, स्टाइल के बारे में, प्लस साथ साथ में जो कॉमेडी जो चल रही है उस वीडियो में मैं रहूँगा, और पहली बार मैं कॉमेडी करते हुए आपको दिखूँगा, क्योंकि इनडायरेक्टली जो कॉमेडी हो रही है मेरे साथ वो आप लोगों को मालूम और आपको पता चलेगा। और क्या हमने इनसे भी पूछा था, इनको कहा कि आपसे पूछ लीजिए क्या क्या पोल खुलने वाली है आपकी जो आपके फैन भी नहीं जानते अभी तक? वेल, आपने कभी बेडरूम में नहीं देखा होगा, वॉशरूम में नहीं देखा होगा, ब्रश करते हुए नहीं देखा होगा, तो सब कुछ आप मुझे देख सकते हैं वहाँ पे, ब्रश करते हुए, सुबह उठते हुए, जिम करते हुए, जिम से आने से पहले, और अवार्ड में डांस से पहले जो मेहनत होती है वो सारा कुछ आपको देखने को, परेशान होते हुए जैसे मैं कैमरा लेके पहुँचती हूँ गुरमीत, ऐसे तुम आ गई। हाँ, ये सबसे ख़तरनाक है, मैं किसी भी मूड में हूँ तो एक कैमरा, आजकल पता नहीं, मुझे लगता है कि एक घर में एक कैमरा लग चुका है जो मुझे फॉलो करता है। मैं जब भी जैसे भी घर में आता हूँ या किसी रूम से बाहर, एक कैमरा अचानक मेरे फेस पे आता है, आई वाज लाइक वापस अंदर मेरा व्यू चल रहा होता है, फिर आ गई। खाने का अपना कैमरे के सामने बना के वो कैमरे के सामने खिलाई हूँ सब कुछ, और मुझे रिएक्शन देना पड़ता है खाने का। ऑफ कोर्स देबीना अच्छा खाना बनाती है, और कभी अगर नमक थोड़ा ऊपर नीचे भी होता है तब भी मुझे, एक्चुअली देबीना अच्छा खाना बनाती है, ऐसे कैसे बोलूँ। आपका रिमोट किसके देबीना के हाथ में है? मतलब मैंने देखा, हमने देखा है कि थोड़ा पैर पड़ रहे हैं आप उनका, रियल में तो देखिए
देबीना के हाथ में रिमोट रहता है, देबीना जैसा करती है वैसा मैं एक रोबो की तरह चलता हूँ। एंड एक्चुअली जोक्स अपार्ट, हम दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हैं, बहुत मस्ती करते हैं। तो ये चीज़ जानने के लिए यू हैव टू गेट ऑन टू माय यूट्यूब चैनल। जो लोगों को लगता है वो होता नहीं है, और कौन एक्चुअली रिमोट चलाता है वो भी आप लोगों को दिख जाएगा, क्योंकि इट्स अ वेरी अनएडिटेड अनकट वर्शन। और एडिट की कैची में मेरे पास है, तुम्हारी सारी मूड्स मैंने सारी डाल दी, तुम फिर आ गए मैंने वो भी डाल दिया। हाँ लगता है कि आप जो कपल हो आप इंस्पायर करोगे दूसरे कपल्स को भी, एक्चुअली फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड फॉर अ सेलिब्रिटी एक्चुअली, यू नो, मतलब टू कम आउट रियली वेरी मच सीक्रेट एक्चुअली से द अनसेंसर्ड व्हाट डू यू से लाइक। वेल यूट्यूब एक ऐसा जरिया है जहाँ पे सोशल मीडिया, जहाँ पे मैं बोलूँगा कि जो चीज़ आप बोल नहीं सकते या बता नहीं, जो चीज़ आप बोल नहीं सकते, जो चीज़ आप बता नहीं सकते, वो आप खुल के शेयर कर सकते हैं आप अपने फैंस के साथ। आई थिंक ये सुपर्ब आइडिया है, और देबीना ने जो ये प्लेटफॉर्म पकड़ा है और जो एपिसोड्स बनाए हैं, आई एम श्योर कि आने वाले जितने भी एक्टर्स हैं, जो भी सेलिब्रिटीज़ हैं, वो ऐसा खोलें, और ताकि आम जनता को, उनके फैंस को मालूम चल सके। गुरमीत, इसके अलावा मानते हैं कि फैंस कभी कभी खतरनाक भी हो जाते हैं, जैसे थोड़े दिन पहले आपको थ्रेटन किया था फैन ने, जैसे देबीना से भी हमने पूछा, क्या कहेंगे इस बारे में कि क्या मामला था पूरा, अगर थोड़ा हमारी ऑडियंस को बता पाया? वेल इसके बारे में बहुत कुछ तो नहीं बता सकता, बट इतना ज़रूर कहूँगा कि मुंबई पुलिस का बहुत सपोर्ट रहा है, और जो भी है, कौन है जो मुझे तंग कर रहा है, परेशान कर रहा है, जो थ्रेट कर रहा है, वो उसके बारे में जल्दी मालूम चल जाएगा, और उसके बारे में ज़्यादा मैं आपको नहीं बता सकता। वेल मैं कहूँगा कि देखिए सलमान भाई बहुत ही अच्छे इंसान हैं, और आई एम श्योर कि वो एक स्ट्रांगली, और आशा यही करते हैं कि जल्दी रिहा हो जाए, यही दुआ है। जी पहले बताइए केक कैसा था? केक बहुत ही यम्मी। ओह यम्मी। ओके, तो आप बताइए कि क्या कुछ करना चाहेंगे आपके अंदाज में आप? हमारा तो ऐसा कोई अंदाज है नहीं कि जिसमें हम करेंगे। खैर देबीना और गुरमीत बड़ा स्वीट कपल है, और अक्सर मैं और हर्ष बातें करते हैं यार, मतलब हम सिंपली बोलेंगे कि तरसते हैं उनसे मिलने के लिए, कि कब वो फ़ोन करें, कब पार्टी करें। एक दो बार ट्रैवल हमने उनके साथ कर लिया, और हर्ष तो वैसे ही गुरमीत से बड़ा इंस्पायर हो जाते हैं कि अरे जिम करो, ये करो। बहुत फिट आदमी है, बहुत खाने पीने में ध्यान रखना, और मेरा भी फिगर देखिए देबीना जैसा ही है, मैं भी काफ़ी फिट हूँ। गुरमीत नशा नहीं करते, न सिगरेट, न शराब, न कोई, तो मैं ऐसे लोगों से बहुत इंस्पायर होता हूँ, बिकॉज हमारी इंडस्ट्री में रहकर आप नशा से दूर रहो वो बहुत मुश्किल हो जाता है, और ये मुझे देख के हंसती है क्योंकि मैं स्मोक ही नहीं करता, मैं ड्रिंक करता हूँ इसलिए। वाह, ये इसको कहते हैं दम, मेरे पति में दम है, इन्होंने बोलते हैं ड्रिंक करते हैं, तो पानी पीना कोई बुरी बात नहीं है भाई, वो ड्रिंक करते हैं, पानी पीते हैं। और देबीना को मैं यही कहूँगी उसकी यूट्यूब चैनल जो लॉन्च हुआ है आज, ऑल द बेस्ट, वो बहुत प्यारी है और बहुत मतलब अपना वो कैसा बच्चा, भोला बच्चा, भोंदू बच्चा, भोला, अरे भोंदू नहीं भोला बच्चा। ये देखिए हमारी फ्रेंड्स टाइम पे आ गई थी, ये तो बहुत मज़ेदार, हमको उनके साथ घूमना फिरना बहुत अच्छा लगता है। हम भी थे इनके वीडियो में, शादी शादी वीडियो। एक्चुअली हमारे प्लान काफ़ी पहले से थे, ये पहले जीत गए, इनके प्लान पहले आ गए, लेकिन हम थोड़े वो वाले हैं, डायरेक्टर साहब, राइटर साहब, तो हम थोड़े वो होता छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान रखने वाले, कि अगर हम अपना चैनल लॉन्च करेंगे तो उसमें मेरा चैट शो भी होगा, हर शो मेरा एक वेब सीरीज़ भी होगा, तो हम थोड़े बड़े लेवल पे लॉन्च करना चाहते हैं, इसीलिए उसको थोड़ा टाइम लग रहा है। सो बहुत जल्दी आप फिर से ऐसे झुंड लेके खड़े होंगे, और केक के साथ हमारी पार्टी में पकोड़े भी रहेंगे। वाह, बताइए कि आप लोग कोई ऐसी अपनी पोल जो एक दूसरे की 93 वाली पोल खोलना चाहेंगे आप लोग? हम यहाँ पे कोई पोल नहीं खोला, तो भाई मेरा पेट इसी की वजह से फूला हुआ है, इतनी पोले है ना इनकी खोलने के लिए, कोई किसी की पोल नहीं खोलेगा यहाँ पर, ठीक है? हम शादीशुदा है, हम फ्रेंड्स है।
हम शादीशुदा हैं कि हम फ्रेंड्स हैं, एक चीज़ बताओ। फ्रेंडली मैरिज ये मेरा फिर से शादी करने का मन कर रहा है, मतलब मैं अपनी शादी में बिल्कुल भी इंजॉय नहीं कर पाई, इतना खाना इतना पीना था, नमस्ते ही करते रह गए, सेल्फियाँ खिंचाते हैं। अभी भी कहाँ एंजॉय कर पा रहे हैं? हम चाहते हैं कि जितना भी मीडिया यहाँ पर आया है सब लोग 10-10 लाख रुपए डालो और गोवा में एक बार फिर से प्लान करो हमारी शादी, जिसमें आप लोग भी आ सकते हैं, ऐसे वाला उसमें समोसे भी रहेंगे। अरे वाह, हाँ जी, और पूछिए। ठीक है, अब आपके भी हाथ दुखने लगे होंगे, हमारा भी। ठीक है, हम भी आपके आपका जल्दी इंतजार। आप तो बहुत जल्दी कर रहे हैं क्योंकि केक अभी भी पड़ा है भाई। थैंक यू सो मच गाइस, और देवीना को बहुत सारी बेस्ट विशेस और प्यार। यार मेरे से ऐसे क्यों सवाल पूछते, मुझे जवाब नहीं आते ऐसी चीज़ों के। कुछ खाने के बारे में कुछ ऐसा पूछो, समोसे कैसे बनते हैं, कीमा पाव। मेरे को दिल बहुत दुखी हुआ कल से, जब से सुबह हमने कभी आज तक टीवी नहीं लगाया, कल इसने ऐसे ही लगा लिया टीवी और इतनी बड़ी न्यूज़ देखी तो मुझे बहुत फील हुआ। लेकिन बहुत सारी दुआएँ, बहुत सारा प्यार उनके साथ है, तो वो जल्दी वापस आ जाएंगे और फिर से हम उनको फिल्मों में देख पाएंगे। रेस 3 बहुत जल्दी आएगी। भारती कुछ पति देव लिख रहे हैं आप पर कोई कहानी, कोई फिल्म बनाने के लिए सोलो कॉमेडी फिल्म, प्लानिंग तो होगी शायद से? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, प्लानिंग है, नहीं बना चुके हैं, मतलब लिख चुके हैं, लिख चुके हैं और जी हाँ बिल्कुल लिख चुके हैं, इन उसको बस बनानी है, तो अभी थोड़ा टाइम लेकर 1-1.5 साल बाद हम शुरू करेंगे। बस मीडिया थोड़ा पैसा इकट्ठा करके दे दे तो फिल्म बना ले। जिसके पास भी गाड़ी स्कूटर घर है भाई, कल ही पेपर उसके करो और फिर जो हो सकता है। हम घर के बाहर एक बॉक्स लगाने वाले हैं जिसमें आप अपनी श्रद्धा के अनुसार फिल्म का चंदा डाल सकते हैं। थैंक यू सो मच, अटैक। यार मुझे लगता है ये जो फॉर्मेट है इंटरनेशनली बहुत बहुत पॉपुलर है। आप रियलिटी शोज लोगों की रियल लाइफ के बारे में जानते हैं, मतलब कीपिंग अप विद द कार्डाशियंस में जितनी बहनें हैं उतनी बार तो लोग कहाँ कहाँ पहुँचे, आई थिंक वो पूरा एक एम्पायर है। इस तरह के काफ़ी शोज़ वेस्ट में बहुत पॉपुलर है, इंडिया में उस तरह की पॉपुलैरिटी नहीं है इन शोज़ की, बट आई एम सो ग्लैड दैट दो लोगों ने एक ऐसा चैनल स्टार्ट किया है जहाँ पर आप उस तरीके के फॉर्मेट से रूबरू होंगे, आप थोड़ा बहुत जान पाएंगे, एंड इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टू नो द पीपल यू लव हु आर दे इन रियल लाइफ, बिकॉज आपके उनके को आप उनके कैरेक्टर से उनको प्यार करते हैं, एंड यू नो समटाइम्स यू विल बी सरप्राइज दैट दे आर इवन बेटर देन द कैरेक्टर्स दे प्ले। फॉर दीज टू पीपल आई कैन टेल यू दैट दे आर बेटर देन द कैरेक्टर्स दे हैव एक्चुअली प्ले, सो आई थिंक इट विल बी वेरी इंटरेस्टिंग टू सी देम इन द रियल लाइफ। ओके, जिस तरीके से आपने कहा कि आपको एक दिन पहले ही मालूम पड़ा है आपके बारे में, क्या रिएक्शन था पहले जब आपको इसका बोला? यार मैं बड़ा सरप्राइज था कि अरे देवीना ये सब भी कर रही है, मतलब ऐसा नहीं कि मैं उम्मीद नहीं करता कि वो ऐसा भी कर सकती है, लेकिन एक्चुअली मैं नहीं करता था, सो आई वाज वेरी एक्साइटेड टू नो कि यू नो एंटरप्राइजिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है, समय के साथ चलना बहुत इंपॉर्टेंट है, इट्स सो इंपॉर्टेंट टू बी इनोवेटिव, इट्स सो इंपॉर्टेंट टू बी कनेक्टिंग टू द पीपल यू लव, सो आई थिंक दैट्स अ क्वालिटी आई रियली एडमायर इन पीपल। Not everyone has that quality. So when I heard about the channel that they're doing and I heard about this is happening, I was very very excited. I really think it's a very cool thing to do. Okay, because just like your fan followers are also quite good, and they also want to see you again, and see you again after the boss. So, going forward, are you doing something? Yes, I'm doing. No, I'm not doing this. I'm doing something. It's going to be very good. It's going to be a lot of fun. Can you tell me about it? I can't tell. I'm NDA signed and I've come. But I think it's going to be exciting. That was the reason why I had taken a break. And I've been working on myself because the show that I'm doing needed me to look a certain way, needed me to work on myself a little bit more. So that was one of the reasons why I decided to take a step back from everything else I was doing. Apart from that, behind the scenes, I'm doing some very, very cool stuff. Unme se kuch bahut hi exciting cheez hai jiska naam hai Punch Beat. Ek ta already apne Insta pe announce kar chuki hai. So I think that's going to be the other project I'm very, very excited about. Okay, sir, jis tarike se news aa rahi hai, Salman Khan sir ko bhi aapke saath kaam bhi kar rahe hain aur unko doshi bhi kar rahe hain. Actually, na, I really strongly feel that I am not the right person to comment on this. And I also feel that a lot of people who are saying anything right now should not be speaking rubbish. You know, the right people who can talk about this are Salman sir's family and the legal team. Because you know, kya hota hai? We are supporting him.
But in supporting him, we should not end up saying things that can be backfiring. So aap please support kare, as people like me who love Salman, as fans, please go out and support him in the things that we are, pray for him, but do not do negativity or stupidity. Let's very peacefully try to do the best we can, and let's really hope that, you know, that man has done so much good for so many people. Believe you me, I really have I'm a very, very strong believer of karma. I've seen that happening magically in my life also. So I think it will get all right. I really have a lot of trust in that. देवीना मेरी बहुत ही क्लोज फ्रेंड है, तो अगर उन्होंने आज ये कदम उठाया है यूट्यूब चैनल लॉन्च करने का, सो आई वांट टू विश हर दी बेस्ट इन लाइफ एंड आई होप उनको ढेर सारे सब्सक्राइबर्स मिले और उनके फैन फॉलोअर्स और बढ़े और उनकी ये चैनल को बहुत बार बहुत सारे सक्सेस मिले। कैसे देखती हैं ये सारी चीज़ें, किस तरह की चीज़ें आप कैसे देखती हैं जब एक सेलिब्रिटी अपने फैंस के लिए डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कि आइए और आप मैम वेब जो है डिजिटल प्लेटफॉर्म जो है क्या आपको लगता है कि वो एक ओपन प्लेटफॉर्म हो गया है जहाँ पे एक न्यू कमर्स के लिए अच्छा मौका है अपना टैलेंट दिखाने का? ऑफकोर्स, आई मीन आज शो यूट्यूब छा चुका है, आई मीन देर आर, अगर आप इंटरनेशनली देखोगे देर आर इन्यूमरेबल यूट्यूबर्स टुडे जिन्होंने अपना करियर बनाया है और एंड आई नो अ लॉट ऑफ यूट्यूबर्स, आई हैव लाइक आई डोंट नो देम पर्सनली बट आई एम जस्ट सेइंग दैट आई नो बिकॉज आई फॉलो दोर चैनल्स एंड आई ऑलमोस्ट live on YouTube. Every night and every day I see YouTubes and I know a lot of YouTubers who have made a career out of it. So I think it's a tremendous platform to be on and I think aaj Devina ne jo apna ye channel khola hai, bahut acche time pe unhone khola because YouTube is growing a lot and there are a lot of Indian YouTubers as well and aaj ek aur ek abhinetri ke sath jud gayi, to I think ye bahut acche baat hai. Aapka plan hai aap going directly with the fan, like Yes, of course, because you know it's straight from the horse's mouth. And अगर कोई भी controversy हुआ है और कई लोग private होते हैं और जिन लोगों के पास अगर आज ऐसा मौका है, अगर उनके पास channel है, आजकल तो खैर social media भी बहुत फैल चुकी है और चाहे वो Instagram, Facebook, Twitter, आज अगर आपको चाहे अगर चाहो तो आज अपनी थॉट प्रोसेस जो भी है आप सोशल मीडिया पर डाल सकते हो एंड उसके प्रोज एंड कॉन्स दोनों चीज़ें हैं, सोशल मीडिया के प्रोज एंड कॉन्स दोनों चीज़ें हैं. आई लाइक इट, आई डोंट लाइक इट, आई हैव माई लव एंड रिलेशनशिप विद सोशल मीडिया एंड विद पीपल ऑन सोशल मीडिया इन जनरल बिकॉज लोग कई बार अपनी हद पार करके, रिस्पेक्ट का हद पार करके कुछ भी बोलते हैं विच इज़ नॉट राइट एट ऑल. आई होप इनके साथ ऐसा ना हो, किसी के साथ भी जो भी आज सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म में है किसी के साथ भी ऐसा नहीं होना चाहिए. एंड जैसे आपने कहा कि अगर कोई भी कॉन्ट्रोवर्सी हुआ है या कुछ भी हुआ है, नाउ देवीना हैज अ चैनल, इफ शी वॉन्ट्स टू एड्रेस समथिंग, एनी इशू, शी कैन डू दैट, यू नो, ऑन हर चैनल शी कैन शूट अ वीडियो एंड शी कैन जस्ट, यू नो, show it to the entire world and then the truth is there in front of you. I don't want to comment on that. मैं खुद पर्सनली मैंने उनके साथ भी कई बार बात की. आई वॉन्टेड टू ओपन अप माई चैनल एज वेल. आई हैव बिन प्लानिंग समथिंग फॉर द पास्ट वन एंड हाफ ईयर. आई स्टिल डोंट हैव एनीथिंग, यू नो, प्रॉपरली कुछ है नहीं मेरे साथ, मतलब मेरे सामने कि आई वॉन्ट टू गैदर सम मटीरियल एंड देन आई वॉन्ट टू ओपन अप अ चैनल एंड आई एम हैप्पी दैट शी इज़ डन इट. सो नाउ आई कैन, यू नो, टेक टिप्स फ्रॉम हर इफ आई वॉन्ट टू, यू नो, इफ आई वॉन्ट टू डू समथिंग अबाउट इट एंड या लेट्स सी. थैंक यू.